एक बार की बात है, चिंटू और उसका दोस्त बुगी दोनों रात में टहलने के लिए आते, तभी वहाँ देखता है कि एक भेड़िया चिल्ला रहा है। तभी बुगू भी चिल्लाता है। भेड़िया यहाँ सुनकर उनकी ओर दौड़ा चला आता है। तभी बुगू को आइडिया आता है और वहाँ हड्डी दिखाकर फेंक देता है और वह हड्डी पकड़ने के लिए भेड़िया दौड़ता है और वह खाई में गिर जाता है। यहाँ सब देख चिंटू और उसका दोस्त बुगू बहुत खुश होते, वह अपने घर आ जाते हैं। चिंटू बताता है, बुगू ये क्या कर दिया तुमने सारी लकड़ियाँ। तभी पप्पी खूब नाचता है और वहाँ डांस करता है और वह चिंटू का मन बहलाता है। तभी चिंटू बोलता है और उसे एक लॉलीपॉप दे देता है। यहाँ देख बुगू भी अपने आप में बहुत खुश होता है और वह नाचता है, गिरता है, पड़ता है, हाथ हिलाता है, जीवा नहीं जाता है।